धूप सेक रहा, धूप। जूसी भी आ गया। हाँ जूसी क्या हुआ, क्या हुआ जूसी को? आते जूसी को, ये भी धूप सेक रहा है। जूसी के दरवाजे पे आलिफ। ओ लो, बेला भी आ गई बाहर। देखो बाहर लड़ाई, बाहर बातें कर रहे लोग और ये जूसी। और ये मजे इसमें धूप से करा। हाँ कुछ कर लेंगे। पानी बड़ी प्यास लग रहा है, वो भी लेडीज की हैं? आराम से ले रहे हैं। नहीं गुस्से नहीं, आराम से उठा भी तो, आराम से कर रहा है। मुँह क्या करता है, वो करता है। तंग करती है मुझे। वो थोड़ी देर पहले बातें कर रहा था, आगे अकेले बैठे बैठे, यहीं बैठे बैठे कर रहा था। अभी आवाजें नहीं निकाल रहा, किस करते हैं, नहीं तो आवाजें निकालते हैं। चादर प्रिंटिंग चालू हो गई।